गाइस, अगर आपकी हड्डियों से कटकट आवाज आ रही हो तो उसे नजरअंदाज ना करते हुए गंभीरता से लेना होगा, क्योंकि ये हड्डियों से जुड़ी गंभीर बीमारी का लक्षण है। जोड़ों से आने वाली इस आवाज को मेडिकल साइंस में क्रेपिटस कहा जाता है। ऐसी आवाज आने के पीछे का कारण जोड़ों में मौजूद द्रव में हवा के छोटे बुलबुलों का फूटना है। भैया ये बात तो ठीक है, लेकिन इसका इलाज भी तो बताओ, क्योंकि पिछले कई दिनों से मेरे जोड़ों में इधर कटपट नहीं, बाकी कटमट झटपट सटपट सारी आवाज एक साथ आ रही है। अब चलिए मैं आपको इसका इलाज भी बता ही देता हूँ। इलाज नंबर 1, रात को आधा चम्मच मेथी के दाने पानी में भिगो दे और सुबह मेथी के दाने को चबा चबा कर खाएं। इसके बाद उसका पानी पी ले। नियमित रूप से ऐसा करने से हड्डियों के बीच एयर बबल्स खत्म हो जाते हैं और आवाज आना भी बंद हो जाएगी। इलाज नंबर 2, हड्डियों से आवाज आने का मतलब शरीर में कैल्शियम की कमी भी हो सकती है और उसकी वजह से दर्द भी होता है, इसलिए दूध का सेवन जरूर से करना चाहिए। इलाज नंबर 3, भुने चनों में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके साथ गुड़ का सेवन भी शरीर के लिए काफी फायदेमंद रहता है। दिन में एक बार भुने हुए चने और गुड़ जरूर खाएं।